अभी देखिए मेरे पास से फ्री वाला जो सेटअप बॉक्स रहता है उसमें साउंड की प्रॉब्लम थी। तो इसमें क्या आवाज़ नहीं आ रही थी। तो इस कंडीशन में क्या होते हैं, बहुत सारे लोग ये जो मेन कार्ड है इसी को चेंज कर देते। तो इसके लिए आपको ये नहीं करना है, खाली ये जो आईसी लगी हुई है इस आईसी को आपको चेंज कर देना है। तो देखिए ये आईसी मैंने यहाँ पे चेंज की है, आपको दिख रहा होगा, अलग ही सोल्डरिंग किया हुआ। और ये दूसरा मेरे पास एक डेड कार्ड था, उससे मैंने ये आईसी निकाल के यहाँ पे डाली है। तो अभी देखिए इसकी आवाज़ जो है मेरी बिल्कुल ओके हो गई है। ठीक है, देखिए सेटअप बॉक्स में मेरी आवाज़ आ रही है। दोनों पिनों में लगा के दिखा देता हूँ। देखिए मैंने यहाँ पर कोई भी पिन की कटिंग नहीं की है। और इसके अलावा मैं आपको बता दूँ, यदि आईसी नहीं है आपके पास तो आपको क्या करना है, यहाँ पे ये जो कैपेसिटर लगा हुआ है काली कैपेसिटर के, ये दूसरे नंबर का ये वाला ये जो कैपेसिटर, तो इस कैपेसिटर पे आपको एक जंपा मार देना और इसको यहाँ से कटिंग कर देना है ये, और इसमें आपको ये जंपर दे देना है। तो इसमें देखिए क्या रहता है कि आवाज़ हमारा जो साउंड है जो थोड़ा कम आएगा, लेकिन आपके पास यदि आईसी है तो आप आईसी डालिए तो आपका आवाज़ जो है वो बिल्कुल प्रॉपर आएगा और बिल्कुल ठीक से आएगा।